Hello guys, welcome to my channel Beautiful Nature. Today I'll be showing a very beautiful video of second largest wetland of Asia. आप सभी को पता होगा शायद, उसका नाम है शोनबील, जो असम में पड़ता है। असम एक स्टेट है इंडिया का। असम का करीमगंज डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो मैं दिखाऊंगा, उसके पहले आप लोगों को उसके बारे में कुछ जानकारी दूंगा और मैप भी दिखाऊंगा। बाद में बहुत ही मज़ेदार फ़ोटो और वीडियो भी मिलेगा। अगर आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू। सो गाइस, मैं वीडियो दिखाने से पहले आप लोगों को शोनबील के बारे में थोड़ा जानकारी देना चाहता हूँ, जो लोग नए हैं। तो उसके लिए मैंने असम गवर्नमेंट का एक पोर्टल करीमगंज डिस्ट्रिक्ट का दिखा है, तो उसमें आप भी देख सकते हैं कुछ अच्छा सा जानकारी है। तो उस जानकारी में सम हाईलाइटेड पॉइंट्स है। आप लोग रेनी सीज़न में आ जाइएगा, बहुत ही मज़ा मिलेगा। जुलाई, अगस्त टू सितंबर, अक्टूबर, तो उस टाइम पानी ज़्यादा रहता है। और इस पानी का एक सोर्स है शिंगला रिवर, जो मणिपुर से आता है। और वन ऑफ द मोस्ट अट्रैक्टिव जो सीन में दिखाऊंगा आपको, तो पानी में सम ट्रीज़ है, वो हाफ मार्ज्ड रहता है। उसका नाम है हिजल ट्रीज़, और आपको साइंटिफिकली उसका नाम है बैरिंगटोनिया एक्यूटेंगुला। तो आपको फ़ोटो में दिखाएगा कुछ पानी में बड़े बड़े ट्रीज़ है जो रहता है। और आप लोग विंटर में भी आ सकते हैं पिकनिक के लिए। दिसंबर जनवरी ये अच्छा टाइम है। विंटर में पानी कम हो जाता है, लोग राइस कल्टीवेशन करता है। शोनबील और एक चीज़ के लिए बहुत ही फेमस है, वो है फ़िशिंग। जो मछली मिलता है बहुत ही अच्छे क्वालिटी का, बाहर में भी एक्सपोर्ट भी होता है। और आप समर में और एक इंटरेस्टिंग राइड जो जिसका नाम है बोट राइड, वो भी कर सकता है। तो आप लोगों को मैं उसके पहले मैप दिखाऊंगा। जो गूगल मैप में आप जाइए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता है शोनबील असम में है, इंडिया का। तो मैं जूम करता हूँ। असम, इंडिया के असम नॉर्थ ईस्ट में पड़ता है। तो वहाँ पे आप देखिए साइड में मिजोरम, त्रिपुरा है, आपको मिलेगा। बराक वैली स्पेसिफिकली वो बराक वैली में सिचुएटेड है, इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ करीमगंज। ये आपको दिखाई दे रहा है शोनबील। तो मैं सर्च करता हूँ शोनबील गूगल पे। शोनबील, वो शोनबील आया। तो अभी मैं डायरेक्शन बता रहा हूँ। यू कैन गो फ्रॉम हाइलाकंदी और करीमगंज और कासर। तो अगर आप हाइलाकंदी से जाए तो मैं उसका एक पॉइंट बता दे रहा हूँ, सिविल हॉस्पिटल और ओल्ड हॉस्पिटल रोड। हाइलाकंदी ओल्ड हॉस्पिटल पॉइंट से आप जा सकते हैं। वहाँ पे आप देखिए, अगर आप गाड़ी में और कार में जाए तो अप्रोक्सीमेट डिस्टेंस होगा 15.8 किलोमीटर। आपको करीब 40 मिनट्स लगेगा। तो ऐसे आप सर्च करके करीमगंज से भी जा सकते हो, कासर पे भी आप वहाँ पे जा सकते हो। मैं वीडियो से पहले थोड़ा एक फ़ोटो दिखाऊंगा, जो मैंने पहले बोला था बैरिंगटोनिया के बारे में, जिसका नाम है हिजल ट्रीज बोलता है। तो मैं गैलरी से एक फ़ोटो पहले दिखा दूंगा आपको, और सम ब्यूटीफुल सीन आप लोग दिखेगा। ये देखिए पानी में जो हाफ सबमर्ज है ना, बहुत ही फेमस ट्री है। उसका नाम है बैरिंगटोनिया एक्यूटेंगुला। ये बोटानिकल नाम है और लोकल लैंग्वेज में हिजल ट्रीज बोलता है। ऐसे ही कुछ अच्छा व्यू आप लोगों को भी देखने में मिलेगा। ये देखिए ऊपर में एक प्लांट है, उसका नाम है हिजल ट्रीज, जो पानी में हाफ मार्ज्ड रहता है, मतलब आधा डूबा रहता है पानी में। और शोनबील में आप लोगों को एक अच्छा प्लेस भी मिलेगा, फुट ओवर ब्रिज है, जहाँ पे आप यू कैन रोम घूम सकते हैं। और एक बैठने का भी जगह है, जैसे आप लोगों को रेस्ट भी मिलेगा, आप वहाँ पे रेस्ट कर सकते हैं। सो गाइस, नाउ वी आर हेडिंग टू द वीडियो।
Mixed by DJ. Band itu arke mana 2000 itu dah ini kan sudah tu aku mau yang tak. Orang kerja di pasar orang kaya, orang buat apa apa.